पंजाब के होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट के छप्पर विलेज में बड़ी बड़ी बारिश और फ्लड के कारण लोगों के घर डैमेज हो गए। पर छप्पर के मस्जिद, गुरुद्वारा और मंदिर के दरवाजे सबने खोल दिए। लोग अपनी डिफरेंसेस भूलकर एक दूसरे को खाना, मेडिसिन और शेल्टर देने लगे। एक बुजुर्ग ने कहा, ये फ्लड हमें तोड़ने नहीं, जोड़ने आई है। पूरा गांव एक दूसरे की मदद कर रहा था और हर किसी के चेहरे पर एक नई उम्मीद की चमक थी। दुआ है कि वाहिगुरु इंसानियत को हमेशा पंजाब की ताकत बनाए रखे और लोगों के दिल में एम्पैथी और यूनिटी बनी रहे।